तो हाँ जी, ये अपना ऋतिक भाई मुरादाबाद वाले, तो भाई की करी है कन्वर्ट, जैसे कि मैंने आपको पहले वीडियो में बताया था। तो इस वीडियो में बताते हैं आपको शॉर्ट में अपना स्टार्टिंग और गियर शिफ्टिंग के साथ इनकी साउंड। तो ऋतिक भाई करो स्टार्ट। ये अपना फर्स्ट गियर और साउंड करो चेक। कैसा मजा आ रहा है चलाने में? अब लग रहा है कि चला रहा हूँ। स्लो भी और चला कर दिखाओ आपसे।